फ्रेंड्स, मेरा नाम है सिद्धांत गुप्ता। आज आपको बाइक राइड करवा ले चलूँगा। आज हमारे साथ है मेरे भाई हर्ष गुप्ता और मैं आपको अपना पूरा गांव घुमाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए अभी हमारी बाइक चल रही है। देखिए अभी हम लोग जा रहे हैं। ये मेरा भाई चला रहा है, मैं कह रहा हूँ। देखिए अभी हम थोड़ी देर में हाईवे पे आने वाले हैं। देखिए देखिए अब हमारी बाइक हाईवे पे आ चुकी है। देखिए अभी हम यात्री साइड पे आ चुके हैं। देखिए मेरे साथ वो भी बाइक पे खड़ा है हर्षिता। अभी हम आपको अपने गांव के शमशान घाट पे भी ले चलेंगे, वहाँ पे भी बहुत मजा आएगा। ओह हेलो कैमरा पकड़। हाय फ्रेंड्स, माय नेम इज हर्ष गुप्ता एंड दिस इज माय और आप देखिए हमारे खेतों। अपना बैकग्राउंड दिखाना चाहेंगे तो देखिए कितनी मस्त घास है हमारे यहाँ पे। देखिए वाओ, ये बाजरे की घास होती है। इसे देखने में तो इतना मजा आ रहा है, अभी हम आपको बता नहीं सकते। ये तो ऐसी हवा है, अभी हम बेहोश होके गिर पड़ेंगे क्योंकि इतनी ठंडी हवा चल रही है। वाह यार, क्या आप इसके अंदर भी जाके देखना चाहेंगे? मैं आपको ले चल रहा हूँ। अब चलिए अपनी एक कीमती जगह पे लेके चलते हैं। वहाँ पे भी बहुत सारे भूत पाए जाते हैं कि वहाँ पर भी भूत होते हैं क्या? तो आपको हम आज शमशान घाट लेके चलेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए। देखिए अभी हम शमशान घाट जा रहे हैं। इधर से इधर ही लेफ्ट से चलिए। देखिए दोस्तों अभी भी हम शमशान घाट जा रहे हैं। बहुत दोस्तों हमारे यहाँ भी बाढ़ आ चुकी है, इसलिए मेरे डैडी का फोन आया, उन्होंने कहा कि घर आ जा। आप घबराइए मत। देखिए कुछ लोगों का तुम्हारे यही भरोसा है। आपको शायद दिखाई नहीं पड़ा, सॉरी उसके लिए। मेरा कैमरा अभी बाइक पे है, मेरे पापा का फोन आया जल्दी से घर आ जाओ, इसलिए मैं बहुत ही तेज चल रही हूँ। देखिए अब हम आ चुके हैं यहाँ पे। देखिए ये कौन सा है, ये आपको दिखाई पड़ रहा हो। देखिए हम कैमरे से जूम करके पढ़वा सकते हैं। आप इसे वीडियो पुट करके पढ़ सकते हैं, बट सॉरी दोस्तों, मैं वहाँ पे जा नहीं सकता क्योंकि वहाँ पे ही शमशान घाट जाने का रास्ता है। वैसे मैं अभी जा रहा था पर मेरे पापा ने मना कर दिया, तो अब मैं लौट के घर पे जा रहा हूँ। मेरे पापा का फ़ोन आया है कि बहुत इम्पोर्टेंट काम है, बाइक पटियाली जा रही है, इसलिए मेरा भाई भी ले चल रहा है। अब देखिए मैं ड्राइव करूँगा तो मेरा भाई मेरी वीडियो बनाए।
ही स्लो बाइक चलाता हूँ। मेरा भाई बहुत ही तेज बाइक चलाता है, इसलिए मुझे उस पर डर लगता रहता है, पर मैं ही उसे चलाता हूँ। कैमरा आगे करो मेरे मुंह के लग। ये देखिए क्या है। अभी मौसम बहुत ही वैसा है, बर्फ गिरने वाली है हमारे यहाँ पे। क्या पता अभी भी गिरने शुरू हो जाए। देखिए हम अपने गांव के हाईवे सुपर हाईवे पे से ले चलते हैं, पर यहाँ की कंडीशन बहुत ही खराब है हमारे गांव की, इसीलिए अगर आपको मेरा गांव अच्छा लगा हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। अब हम आपको अपने बाजार के, अपने गांव के मार्केट में ले चलते हैं। यहाँ पे और लोग तुम्हारे पापा को फोन आया, वो कोई और तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए हमारे चैनल को, और कमेंट बॉक्स में बताइए आपको हमारा गांव कैसा लगा। थैंक यू दोस्तों।